A dog named Sariya walked into her life early morning and changed it for the betterment for everybody. सरिया नाम का ये कुत्ता अचानक हमारे जीवन में आया और इसने सबको खुश कर दिया। कोई बच्चा, कोई बड़ा, हर कोई इसका दीवाना हो गया है। तो आइए आप भी खुश रहिए हमारे इस प्यारे से सरिये के साथ।